عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وقال تعالى في مقام آخر وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان محترم اس سے قبل عقائد میں آپ حضرات کے سامنے قیامت کی علامتوں کے حوالے سے بات بیان کی جا رہی تھی کہ قیامت کی علامتیں دو طرح کی ہیں ایک بڑی علامتیں دوسری چھوٹی علامتیں چھوٹی علامتوں کا جو زمانہ ہے وہ سرکار کے پیدا ہونے سے لے کر امام مہدی کے ظاہر ہونے سے پہلے تک کا ہے پھر بڑی علامتوں کا جو زمانہ ہے امام مہدی کے ظاہر ہونے سے لے کر پہلے سور کے پھوکے جانے سے پہلے تک کا ہے یہ بڑی علامتوں کا دور ہے اب رہا پہلی سور جب پھوکی جاتی ہے تو پہلی سور کے پھوکے جانے سے لے کر اب ہمیشہ ہمیشہ تک کا جو دور ہوگا وہ قیامت کا دور کہلاتا ہے وہ قیامت کا زمانہ کہلاتا ہے پہلی سور کا پھونکا جانا بالکل یقینی ہے اور مرنے کے بعد اٹھایا جانا یہ بھی یقینی ہے قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ کہ اس دن سور پھونکا جائے گا اور گھبرا جائیں گے وہ تمام کے تمام لوگ جو زمین و آسمان میں ہیں وہ سب کے سب کیا کریں گے گھبرا جائیں گے یہ پہلی سور کا ذکر ہے ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ اُخْرَى پھر جب پہلی سور کی وجہ سے لوگ گھبرا جائیں گے فنا ہو جائیں گے ختم ہو جائیں گے تو پھر دوبارہ دوسری سور پھونکی جائے گی جس کا تذکرہ قرآن کریم میں ہے ثم نفخ فیہ اخرا پھر جو ہے نا دوسری سور پھونکی جائے گی تو فإذا هم قیام ينظرون تو لوگ جو ہے نا کھڑے اپنی خبروں سے کھڑے ہو کر ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے ہیبت اور پریشانی کے ساتھ پھر سورہ یاسین میں کیا بتلایا گیا فَإِذَا هُم مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ پس جب دوسری سور پھوکی جائے گی تو لوگ جو ہے نا خبروں سے اٹھ کر اپنے پروردگار کی طرف کیا کریں گے دوڑیں گے حساب و کتاب کے لیے اور کہیں گے کہ ہائے ہمیں اپنی خبروں سے ہماری خوابگاہوں سے کس نے بیدار کیا تو یہ پہلی سور کا ثبوت بھی ہے قرآن سے دوسری سور کا ثبوت بھی ہے اور خبروں سے دوبارہ اٹھائے جانے گا اور قیامت کا بھی ثبوت قرآن کریم میں موجود ہے کہ وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا کہ یقیناً قیامت جو ہے نا آنے والی ہے وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ کہ جو ہے نا اللہ یقیناً خبروں سے لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا یہ اسلام کا عقیدہ ہے کہ پہلی سور بھی پھونکی جائے گی اور دوسری سور بھی پھونکی جائے گی اور مرنے کے بعد اٹھایا جانا حساب و کتاب سب برحق ہے یہ اسلام کا عقیدہ ہے لیکن غیر مسلموں کا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد آدمی کو دوبارہ اٹھایا نہیں جاتا بلکہ جو ہے نا اس کی روح دوسرے جسم میں کیا ہوتی ہے منتقل ہوتی ہے اگر اچھا آدمی ہے تو اچھے جسم میں اس کی روح منتقل ہوتی ہے اگر برا آدمی ہے تو کتے بندر رینچ سور میں اس کی کیا ہوتی ہے روح کیا ہوتی ہے منتقل جو ہے نا ہوتی ہے یہ جو ہے غیر مسلموں کا عقیدہ ہے لیکن اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے اس کی بہت سی جو ہے نا خرابیاں ہیں اس کی بہت سی جو ہے نا خرابیاں ہیں وہ ایک خرابی میں آپ کو بتلاتا چلوں
कि मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसकी रूह कब्ज़ हो गई, मर गया, इंतकाल हो गया, फिर उसकी रूह जब दूसरे जिस्म में डाली जाती है, उसकी रूह जैसे एक मिसाल के तौर पर एक औरत का क्या हो गया, एक आदमी मर्द है, एक मर्द का जो है ना क्या हुआ, इंतकाल हो गया, या औरत का हो गया, किसका भी लीजिए आप, तो इंतकाल हो गया, तो उसकी रूह क्या करे मालूम है, दूसरे जिस्म में डालकर फिर दोबारा क्या किया गया, ऐसा मान कर चले, दोबारा डालकर क्या किया गया, पैदा किया गया समझिए। तो वो मर्द या औरत पहले जन्म में जो है ना शौहर और बीवी थे, अब फिर दूसरे जन्म में ज़रूरी नहीं है कि वो शौहर और बीवी ही हो, फिर वो किसी की माँ बनकर आती है, ये उसका बाप बनकर आ सकता है, या वो इसकी बेटी बनकर आ सकती है, या कोई और रिश्ते के साथ क्या है मालूम है बनकर आ सकता है। तो लिहाजा जब दूसरे जिस्म में रूह डाली जाए तो एक आदमी जो है ना, एक आदमी की रूह एक जिस्म में डाली गई, एक औरत की रूह एक जिस्म में डाली गई, फिर ज़िंदगी में दोनों में ये पहली ज़िंदगी में तो दोनों मियाँ बीवी थे, लेकिन बाद की दूसरी की ज़िंदगी में वो आदमी उस औरत का बाप तो बनकर आ गया, या वो औरत उस आदमी की क्या है माँ तो बनकर आ गई। और फिर जाहिर सी बात है कि इंसान जो है कुछ दिनों के बाद, कितने भी दिन क्यों ना हो, इंसान एक 8 साल आप हैं, आपका एक दौर है, आप मिसाल 25 साल 30 साल जो भी हैं आप, आपको बाद बचपन के वाकयात रिश्ते आपको याद रहते हैं, माँ कौन है, आपकी वालिद कौन है, वालिदा कौन है, खाला कौन है, दादी कौन है, नानी कौन है, सब है। मरने के बाद जब दूसरे जिस्म में रूह डाली जाएगी तो जाहिर सी बात है वो रूह जो है ना, वो रूह से जब मिलेगी तो याददाश्त तो होगी, फिर जब याददाश्त होगी तो वो रूह क्या करेगी, अपने जिस्म को क्या करेगी, पहचानेगी। मिसाल के तौर पर एक जैद है, समझा दो, जैद है एक जो है ना कौन है, एक हिंदा है, समझी, हिंदा माने औरत, एक जैद है एक हिंदा है, दोनों की रूह कब्ज़ कर दी गई, कब्ज़ कर दी गई। तो जैद को क्या किया गया, फिर दूसरा जन्म दिया गया, दूसरा जन्म देने के बाद जैद बाप बनकर आया किसका, हिंदा का, जबकि शौहर था पहले जन्म में शौहर था, दूसरे जन्म में क्या हुआ, जैद बाप बना और हिंदा क्या हो गई मालूम है, उसकी बेटी बनकर आ गई। तो जाहिर सी बात है, तो पहले जन्म में रूह जब दूसरे जिस्म में मुंतकिल होती है तो ठीक है, चलो दूसरे जिस्म में मुंतकिल हो गई, पैदा हो गया, दूसरे जिस पैदा होने वाले बच्चे में ही क्या हो गई, मुंतकिल हो गई। बच्चा बड़ा होकर समझदार होने तक कितना वक्त लगता है, 15 से 12 से 15 साल 20 साल, ज़्यादा से ज़्यादा। तो क्या ये 15-20 साल में वो जैद जो है ना, अपनी बीवी जो साबिका जन्म में थी उसकी रूह को जैद की रूह नहीं पहचानेगी, जैद की रूह नहीं पहचानेगी? तो फिर जब पहचानेगी कि ये मेरी बीवी थी गुज़िश्ता जन्म में, ये रूह जैद की रूह पहचानेगी कि ये गुज़िश्ता जन्म में मेरी बीवी थी, तो फिर वो ऐसे अपनी बेटी को कैसे तस्लीम करेगा, बेटी होने को कैसे जो है ना तस्लीम करेगा। तो बहरहाल कई हैसियत से भी जो है ना, तो फिर कैसे याद तो रहेगा उसे, क्योंकि इसकी रूह निकल कर दूसरे रूह में, दूसरे जन्म में पैदा हुई, तो ज़्यादा से ज़्यादा 15-20 साल 20 साल 25 साल का, 15-20 साल 25 साल की बातें तो क्या होती हैं, इंसान को जो है ना याद रहती हैं। तो फिर रूह जो है ना, हदीस में सरकार की हदीस तो यहाँ तक भी है कि यहाँ दुनिया में आने से पहले लोग एक रूह, तमाम रूहें एक जगह जमा थी, जब दुनिया में आई तो जो वहाँ पहचानती थी यहाँ पहचाने लगी, वहाँ पहचानती थी, वो आलम से ये आलम में आई तो इतना लंबा अरसा है, तो वो आलम में जो रूहें एक दूसरे को पहचानती थी वो दुनिया में आने के बाद भी क्या करेंगी, एक दूसरे को पहचानेंगी। तो फिर ये 20-25-30 साल का अरसा जब गुजर गया, एक रूह दूसरे रूह में मुंतकिल होकर फिर सामने आ गई, तो क्या फिर ये रूह बज़ाहरी एतबार से देखा जाए तो पहचानना चाहिए, लेकिन वैसा कोई पहचानने वाली चीज़ तो आपको नहीं मिलेगी, कोई एक दूसरे को पहचानने की मिसाल तो आपको जो है ना नहीं मिलेगी। तो बहरहाल ये अगर एक बात, ये दूसरी बात मैंने ये भी इससे कबल बतलाई थी कि अगर आदमी को मरने के बाद दोबारा उठाने का अगर जो है ना निज़ाम न रखा जाए तो बुरा आदमी गुनाह करके भी जो है ना बेकार है, और फिर जो है ना फ़ायदे में है, और नेक आदमी नेकियां करके भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ उसका, दोनों बराबर हो गए। अबू जहल और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला दोनों बराबर हुए, क्यों? एक नेक आदमी ज़िंदगी भर अपनी ख्वाहिशात को मार कर इबादत में जिद्दोजहद मेहनत करके वो उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और जो है ना एक बुराई करके वो करके हर गुनाह करके भी क्या हो गया, वो बिल्कुल खुला है नंगे के भाई चंगे बोले ऐसी बात हो गई। हाँ, तो इसकी मिसाल ऐसी है कि एक जो है ना एक ऑफिस में एक डिपार्टमेंट में दो लोग हैं, एक बेचारा पाबंदी से आ रहा है, अप टू डेट है, छुट्टी नहीं ले रहा, जितना टाइम है सुबह में 9 बजे से शाम में 5 बजे तक काम कर रहा, सब कर रहा, उसको तनख्वाह नहीं मिल रही। फिर एक जो है ना उसको जो है ना उसको तनख्वाह मिल रही समझिए, जो भी है, एक जो है ना आधे दिन आ रहा आधे दिन नहीं आ रहा, उसको भी बराबर उतनी तनख्वाह मिल रही। तो फिर दोनों बराबर हो गए, तो इनके को आना उनके को नहीं आना। तो ये अगर जजा व सज़ा का निज़ाम नहीं रखे, मरने के बाद उठाए जाने के बाद जो है
जो है ना, अगर जजा व सज़ा का यानी अच्छे कामों पर जो है ना नेकी और सवाब और जन्नत देने का और बुरे कामों पर सज़ा देने का अगर निज़ाम ना हो तो फिर इंसान को पैदा करने का मकसद ही बेकार हो जाता है। कि एक आदमी मेहनत करके भी नेकियां करके भी बेकार है और एक गुनाह करके भी जो है ना आज़ाद है, तो फिर ये दुनिया की कोई चीज़ बेमकसद नहीं है, तो इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है वो कैसे बेमकसद हो सकती है। तो लिहाजा इसको कहते हैं तनासुख़ अरवाह। याद रखिए एक इस्तिलाह है रूहों का जो मुंतकिल होना, जो गैर मुस्लिम कहते हैं कि दूसरे जन्म में दूसरे उसमें आती, दूसरे जिस्म में आती, दूसरे इस्म में आती बल्कि, तो ये जो है ना वो अगर ये जो कहते हैं एक जिस्म से दूसरे जिस्म में रूह जाती बल्कि, इसको कहते हैं तनासुख़ अरवाह। तनासुख़ अरवाह का मतलब जिस्म का रूह का एक जिस्म से दूसरे जिस्म में क्या होना, दाखिल जो है ना होना, रूह का एक जिस्म से दूसरे जिस्म में दाखिल होना। तो ये शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। शरीयत में इंसान जब मर जाता है तो उसकी रूह जो है ना अगर वो नेक है तो वो क्या है, उसकी रूह जो है ना सिदरतुल मुंतहा के पास होगी, और अगर वो अगर बुरा है तो मुकाम सिज्जीन जो अजाब का मुकाम है वहाँ पर रहेगी, लेकिन जिस्म से उसका ताल्लुक़ क्या होगा, बरकरार जो है ना रहेगा। फिर जब सूर फूकी जाएगी तो फिर वो जिस्मों में रूहें पड़ जाएंगी, फिर अल्लाह की बारगाह में क्या होगी, हाजिर होंगी। तो बहरहाल पहली सूर भी बरहक है, दूसरी सूर भी बरहक है, और मरने के बाद उठाया जाना भी क्या है, बरहक है। तो ये तमाम चीज़ें क्या है मालूम है, बरहक हैं। तो लिहाजा इसका इनकार करने वाला काफिर है। अब पहली सूर फूकने का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस कैसा होगा, तो बताया जाता है रिवायतों में अहादीस में आता है कि जब मैंने बताया था कि एक आग आएगी तो लोगों को तमाम जो है ना मुखामात से हाँक कर मुल्क शाम की तरफ ले जाएगी, कुछ दिन वहाँ पर लोग रहेंगे और दुनिया में कोई अल्लाह का नाम लेने वाला जो है ना नहीं रहेगा। जब अल्लाह का कोई नाम लेने वाला क्या है मालूम है दुनिया में नहीं रहेगा, कुफ्र हर तरफ हो जाएगा, लोग रोडों पर जीना जानवरों की तरह करेंगे, तो वैसे वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म देगा इसराफ़ील अलैहिस्सलाम को कि वो सूर में फूके। तो लिहाजा सूर एक जो है ना सींग की मानिंद एक चीज़ होगी, उसमें इसराफ़ील अलैहिस्सलाम फूकेंगे। उसकी तारीख जो रिवायतों में बतलाई गई है मुहर्रम की 10 तारीख होगी, जुमा का दिन होगा। लोग कारोबार में मसरूफ़ रहेंगे, नौकरी को जाने वाला नौकरी को जाएगा, मजदूरी को जाने वाला मजदूरी को जाएगा, जो है ना हमारी जो औरतें होंगी वो पकवान में मसरूफ़ रहेंगी। बहरहाल आदमी सुबह उठ के जैसे हर एक अपने अपने उसमें मसरूफ़ रहता है, वो अपनी हालत में जो है ना मसरूफ़ रहेंगे। उसके बाद सूर फूका जाएगा तो सूर की आवाज़ आहिस्ता, पहले तो आहिस्ता आएगी, बिल्कुल हल्की सी आएगी, उसके बाद वो बढ़ती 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 चले जाएगी, उसके बाद इस कदर शिद्दत इख्तियार करेगी कि उस आवाज़ की ताब न ला सक कर, बर्दाश्त न कर सके, इंसान मर जाएंगे, पूरी मखलूक पूरे जानदार क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। सिर्फ जानदार ही नहीं मरेंगे बल्कि सूरज बेरौनक हो जाएगा, सूरज की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, आसमान फट जाएंगे और सितारे आसमान से निकलकर ज़मीन पर गिर जाएंगे, और जो है पहाड़ गुबार की तरह रेजा रेजा होकर क्या करेंगे, हवाओं में जो है उड़ने लगेंगे और समंदरों में तुगयानी आ जाएगी। ऐसा बड़ा हौलनाक जो है ना मंज़र होगा। बहरहाल तमाम दुनिया क्या हो जाएगी, पहली सूर से फना हो जाएगी। उसके बाद तकरीबन 40 साल का अरसा ऐसे ही रहेगा। उसके बाद ثم نفخ فيه اخرى, फिर दूसरी सूर क्या की जाएगी, फूकी जाएगी। तो فإذا هم قيام ينظرون, तो लोग तमाम के तमाम खबरों से उठकर हैबत में परेशानी में एक दूसरे को क्या कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, और काफिर कहेंगे कि हाय हमें किसने उठा दिया, हमने किसे अपने जो है ना हमारी खबरों से किसने उठा दिया। तो बहरहाल अलगर्ज अजीज़ान मोहतरम, तो ये उठ के खबरों से इधर उधर देखेंगे, फिर अपने परवरदिगार की तरफ क्या करेंगे, हिसाब व किताब के लिए चले जाएंगे। तो ये पहली सूर से क़ियामत का दौर शुरू होगा, पहली सूर पर दुनिया फना हो जाएगी, दूसरी सूर पर फिर जिंदा होगी, फिर आगे हिसाब व किताब आमाल का तोला जाना वगैरह दीगर बातें आगे जो है ना आएंगी। यह अकायद के हवाले से बात रखी गई थी। मसाइल में आप हजरात के सामने दो हिजरी के अहम तरीन वाक़ियात का जिक्र किया गया था कि क़िबले का बदलना, रमज़ान के रोज़ों की फ़र्ज़ियत, ईदुल फितर का हुक्म, सदक़े फितर का हुक्म, ज़कात का हुक्म, दुरूद शरीफ का हुक्म, और जो है ना बकरीद की नमाज का हुक्म, फिर क़ुरबानी का हुक्म। ये दो अहम तरीन वाक़ियात, उन्हीं दो हिजरी के अहम तरीन वाक़ियात में से एक वाक़िया जंगे बदर का था, जिसमें थोड़ी सी तफसील थी, जिसकी वजह से मैंने क्या किया था वो ज़िक्र नहीं किया, बाकी तमाम वाक़ियात पर मैंने रोशनी डाल दी है। जंगे बदर, मैंने आपसे जो है ना एक बात इससे कबल शुरू में बताई थी, सरकार जब मक्के से हिजरत करके मदीने मुनव्वरा को आए
तो उस वक्त जो है ना यहूदी और ईसाई बड़े खुश थे कि नबी आखिरुज़्ज़मां जो है ना तशरीफ़ लाने वाले हैं, इनसे हमें ताईद मिलेगी, मदद मिलेगी। बहरहाल खुश थे, लेकिन सरकार जब आए, सरकार ने अपनी तालीमात पेश की, सरकार ने जब ईसा अलैहिस्सलाम को बरहक बताया तो फिर यहूदी गुस्से में आ गए, यहूदी दुश्मन बन गए। और जब सरकार ने ईसा इस्लाम ने जब ईसाइयों के तीन खुदाओं का अकीदा जो था या उनके जो गलत अकायद थे उनकी तर्दीद की तो ईसाई भी क्या हो गए, दुश्मन हो गए। तो इस तरह मदीने में ईसाई भी मुसलमानों के दुश्मन हो गए, यहूदी भी मुसलमानों के दुश्मन हो गए, और औस व खजरत जो मुशरिकाना कबीले थे उनके तो बहुत से लोग मुसलमान हो चुके थे, लेकिन जो मुसलमान नहीं हुए थे वो भी दुश्मन हो गए। और जो है ना अंसार, जो अंसार में से भी बहुत से लोग मुसलमान हो गए थे, लेकिन उनमें से बाज़ लोग जो मुसलमान नहीं हुए थे वो भी मुसलमानों के दुश्मन हो गए थे। तो अब कितने कुफ्फार और मुशरिकीन और यहूदी ईसाई, फिर अंसार में से जो मुसलमान नहीं हुए वो जो है ना वो क्या हो गए थे, दुश्मन हो गए थे। तो इतने चार दुश्मन जो है ना मुसलमानों के, चार से पांच दुश्मन क्या हो गए थे, जमा मुनाफिकीन भी थे जो बज़ाहिर क्या कर रहे थे, कुफ्र दिल में रखते थे लेकिन ज़ुबान से मुसलमान ज़ाहिर करते थे अपने आप। तो मदीना जो है ना, मदीने में मुसलमानों के तकरीबन पाँच तरह के दुश्मन जो है ना मदीने में हो गए थे। तो लिहाजा आपने ये भी पीछे सुन रखा है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने को हिजरत करने से पहले नबुवत के पाँचवें साल, पाँच नबवी में मुसलमानों को हबशा की जानिब हिजरत करने का हुक्म दिया था, हबशा की जानिब हिजरत करने का हुक्म दिया था। तो कुफ्फार मुसलमानों का पीछा करते हुए हबशा की जान तक पहुँच गए थे, वहाँ का बादशाह ईसाई था और सहीहुल अकीदा था जो बाद में इस्लाम भी लाया। तो बहरहाल जो है ना मुसलमानों का पीछा करते हुए कुफ्फार मक्का वहाँ तक पहुँच गए थे, और बादशाह को उन्होंने मुसलमानों के बारे में गलत वरगला कर मुसलमानों को वापस लाने की कोशिश की थी, लेकिन बादशाह ने मुसलमानों को वापस नहीं किया। तो यहाँ वो पहली हिजरत के मौके पर भी उन्होंने ऐसा किया था। जब सरकार हिजरत करके मदीने मुनव्वरा को आए उसके बाद भी कुफ्फार मक्का खामोश रहने वाले नहीं थे, उन्होंने मुसलसल जो है ना मुसलमानों को जो है ना पर हमला करने की तैयारी शुरू की और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने का जो है ना उन्होंने कोशिश की। कुरैश का एक कबीला अरब में ऐसा था कि उसकी साख बड़ी अच्छी थी, वो जो है ना बहुत उनका बहुत एक डोमिनेशन उनका क्या था मालूम था, एक तसल्लुत था सब कबीलों पर, मदीने मुनव्वरा के लोगों पर भी उनका तसल्लुत था। तो मदीने मुनव्वरा में जैसे मैंने बतलाया कि अंसार में से बाज़ लोग जो ईमान नहीं लाए थे वो जो है ना उनमें एक था अब्दुल्ला बिन उबई। सरकार की तशरीफ़ आवरी से पहले इसका बहुत बड़ा मुकाम था मदीने में, अंसार के तमाम लोग एक ताज तैयार किए थे, उन्होंने इसको वो ताज पहनाकर इसको अपना सरदार मानने वाले थे, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, मदीने में इस्लाम फैल गया तो उसकी सरदारी को क्या हो गया, बड़ा धक्का लगा। तो वो मुसलमानों से खुल्लम खुल्ला दुश्मनी तो नहीं किया, लेकिन क्या है मालूम दरपर्दा मुसलमानों का दुश्मन था, वो मुसलमान बनकर तो था लेकिन मुनाफिक था, लेकिन मुसलमानों से दुश्मनी उसकी दिल में थी क्योंकि उसकी सरदारी को ठेस पहुंची थी, उसको जो है ना बड़ापन ख़त्म हो गया था उसका। तो लिहाजा कुफ्फारे कुरैश ने उससे कांटेक्ट किया, उससे राबता कायम किया, और अब्दुल्ला बिन उबई से राबता कायम करके उससे उन्होंने कुफ्फारे कुरैश ने कहा कि देखो तुम हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को या तो तुम कत्ल कर दो या तो हमारे हवाले कर दो, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो हम मदीने पर हमला करेंगे, हमला करके तुम्हें ख़त्म कर देंगे, तुम्हारी औरतों को गिरफ्तार कर लेंगे, उस पर कब्ज़ा कर लेंगे। तो अब्दुल्ला बिन उबई जो था वो जो है ना ज़रा परेशान हो गया, और वो अपने हम नवाओं को जितने भी औस कबीले औस और हज़रत के जो मुशरिकीन थे, जो लोग ईमान नहीं लाए थे, पूरों को जमा किया, जमा करके मुसलमानों के खिलाफ जंग का प्रोग्राम बनाने लगा। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात पहुंची तो सरकार उनके दरमियान उनकी महफिल में तशरीफ़ लाए, लाकर कहा, उसको समझाया, देखो तुम जंग करोगे, ठीक है मुसलमानों से जंग करोगे, अब यहाँ मुसलमानों में कौन लोग हैं, तुम्हारे भाई ही तो हैं, अंसार में से तुम्हारे भाई हैं, औस और खजरत के तो तुम्हारे भाई हैं जो मुसलमान हो चुके हैं, तो क्या तुम अपने भाइयों से जंग करोगे, अगर तुम मुसलमानों को जंग करोगे तो तुम अपने भाइयों के ही खून बहाने वाले हो जाओगे, खातिल हो जाओगे, अगर तुम मुसलमानों से जंग नहीं करोगे, कुफ़ारे कुरैश तुम पर हमला करते हैं, अगर तुम उनको ख़त्म करोगे तो भाइयों के खातिल तो कम अज़ कम नहीं कहलाओगे। ये सरकार ने उनको समझा दिया, समझाने के बाद वो बात को क्या किया, समझ गया। लेकिन वहाँ मक्के मुकर्रमा में जो है ना तैयारियाँ ज़ोर और शोर से चलने लगी हमले की, उसका अंदाज़ा आपसे इस बात से लगाया जा सकता है कि साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला जो एक अंसारी सहाबी थे वो मक्के मुकर्रमा को गए, इन हालात के दौरान मक्के मुकर्रमा को गए, वहाँ उमैया बिन खल्फ जो एक काफिर था वो जो है ना उसके इनसे दोस्ताना ताल्लुकात थे,
तो ये जब उसके पास गए तो कुफ्फारे मक्का ने कहा कि तुमने जो है ना, हमने तुमसे कहा था कि मुसलमानों को या तो मदीने से बाहर कर दो या कत्ल कर दो, लेकिन तुमने वो काम नहीं किया। अगर हमारे मक्के का आदमी तुम्हारा दोस्त ना होता तो हम तुम्हें ज़िंदा जाने नहीं देते थे। तो इस तरह मुसलमानों के ख़िलाफ़ खिचड़ी क्या कर रही थी, पक रही थी। वो लोग मुसलमानों को जो है ना मदीने पर हमला करने के जो है ना ये तैयारियाँ वो कुफ्फारे मक्का कर रहे थे। उसी दौरान एक जो है ना हमले की एक सूरत कहिए या एक आगाज़ कहिए, उसके तौर पर जो है ना मक्के से सरदार कुरैश का एक सरदार जिसका नाम जो है ना कुर्ज बिन जाबिर था, वो क्या किया, वो मदीने को आया। आकर जो है ना मुसलमानों के जानवर जो मदीने के बाहर चरागाह में चर रहे थे उन जानवरों को हाँक कर लेकर चला गया। फिर मुसलमानों ने उसका पीछा किया तो वो तो हाथ को नहीं आया लेकिन जो है ना जानवर मुसलमान वापस ला लिए। तो लिहाजा मक्के में तैयारियां जोर शोर से चल रही थी। अबू जहल, अबू लहब वगैरह मौके की ताक में थे कि मौका मिल जाए तो हमला करें। तो बदबख्त अबू लहब ने क्या किया, एक अफवाह जो है ना गर्दिश कर दी, एक अफवाह फैला दी कि मुसलमान जो है ना तुम्हारा ये कुफ्फारे कुरैश का एक काफिला मुल्क शाम को गया हुआ था, मुल्के शाम को गया हुआ था और उसमें तकरीबन मक्के के हर आदमी का सामान, उसके अंदर तिजारत का सामान मौजूद था। उस वक्त होता कैसा था, अब मिसाल के तौर पर आप तमाम आदमी हैं, तमाम का जो है ना सामान होता था। कुछ लोग क्या करते थे मालूम है, आप सब का सामान ले जाकर बेचकर आते थे। जैसे हमारे पास, जैसे हम इन्वेस्ट करते हैं किसी के पास तो वो कंपनी या फर्म जो है शेयर्स खरीदते हैं, वो कारोबार करती है, आपको मुनाफा देते ना, उसी तरह की शक्ल सूरत आज ऑनलाइन हो गई, वो उस ज़माने में भी थी। तो बहरहाल जो है शेयर्स की शक्ल में है, तो वैसे ही सबका सामान लेकर एक एक आदमी जाया करता था। तो वो काफिला बड़ा काफिला था, बहुत सारा माल दौलत उसके अंदर जो है ना था। तो लिहाजा मक्के में जब ये अबू जहल ने ये अफवाह फैला दी कि तुम्हारे काफिले पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करने वाले हैं, हमला करने वाले हैं, तो फिर जिन लोगों ने उसमें माल इन्वेस्ट किया था, सामान रखा था, जिन लोगों के ख़ानदान के लोग उसमें शामिल थे काफिले में, सब के सब फिक्रमंद हो गए और गुस्से में आ गए और उनको अबू जहल ने भड़का दिया। लिहाजा एक लश्कर तैयार हो गया 1000 आदमियों का, पूरी हथियार के साथ, पूरी तैयारी के साथ और पूरी जो है ना सवारियों के साथ। बल्कि उस ज़माने में जंग को जब जाते थे तो जो है ना पूरे लोग तो पूरे ऐशो इशरत, खाने पीने का सामान और बजाने वाली गाने वाली औरतों को भी साथ ले जाया करते थे, क्योंकि वो औरतें जब कोई आदमी जंग से बाहर भाग जाता रहता तो उसको शर्म दिलाती थी, बुजदिली पर जो है ना उसको आर दिलाकर क्या करती, दिलाकर गाती थी गाने में, अपने गाने में अशार में, ताकि वो जंग से ना भागे, फिर लौट कर आए, मर जाए मगर वापस ना आए। तो ये औरत एक अरब एक गैरतमंद मिजाज की कौम थी, तो लिहाजा वो जंग से ना भागे इसीलिए औरतों को साथ ले जाया जाता था। जब कोई भागने का इरादा करता तो औरतें उसको शर्म दिलाती, उसको जो है ना ये करती कि अरे बुजदिल तो भाग रहा है, ऐसे अशार की शक्ल में। तो बहरहाल खुलासे गुफ्तगू, तो पूरी तैयारी के साथ मक्के से जो है ना एक 1000 का लश्कर जर्रार, उसमें बड़े बड़े सरदार और खूनखार लश्कर था, मक्के से निकल चुका। उधर अबू सुफियान को भी जो है ना ये खबर, अबू सुफियान जो काफिला तिजारत का मुल्क शाम से आ रहा था, तो अबू सुफियान को भी ये खबर मिली थी कि मुसलमान झूठी खबर अफवाह के जो है ना मुसलमान हमला जो है ना करने वाले हैं, सरकार उन पर हमला करने वाले हैं। तो अबू सुफियान क्या किए, ईमान नहीं लाए थे उस वक्त, बाद में ईमान लाए, अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला के वालिद, तो लिहाजा वो उस वक्त ईमान नहीं लाए थे। तो वो क्या किए, रास्ता बदल कर काफिले को वापस लेकर दूसरे रास्ते से चले गए। लेकिन इधर जो अबू जहल का जो काफिला था, अबू जहल का जो लश्कर था, वो जब आ गया तो जब आने लगा तो अबू सुफियान ने अबू जहल को एक खत पैगाम भेजा कि देखो मैं काफिले को महफूज तरीके से निकाल चुका हूँ, तुम जो है ना काफिले को बचाने के लिए आ रहे थे, अब तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं है, अब जो है ना मुसलमानों से भिड़ने की ज़रूरत जो है ना नहीं है, तुम काफिला वापस लेकर चलो। लेकिन अबू जहल ने उस बात को नहीं माना। शैतान एक शेख नजदी की शक्ल में आया, नजदी बूढ़े की शक्ल में, मुखाम नजद के बूढ़े की शक्ल में आया, आकर उसने कहा कि इन्नी जारुल लकुम, कि मैं तुम्हारा मददगार हूँ, तुम जाओ मुसलमानों से लड़ो, ला गालिबा लकुम, आज तुम पर कोई गालिब होने वाला नहीं है। फलम्मा तरा अतिल्फी अतानी नकसा अला अकीबे, कुरान कहता है कि जब दोनों मुसलमान और काफिर भड़ गए, पहले तो भिड़ा दिया दोनों को, लड़ा दिया शैतान, उसके बाद ये बोला कि मैं तुम्हारा मेरे से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि चले गया। तो अबू जहल ने जो है ना अबू सुफियान की बात नहीं सुनी कि वापस चले जाओ, काफिला तो महफूज हो गया, हमारा मतलब ख़त्म हो गया, अब लड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अबू जहल ने बात नहीं सुनी, तो लिहाजा उस वक्त जब पैगाम पहुंचा तो कबीले बनू जोहरा के लोगों ने देखा कि जो है ना काफिले में काफिला तो तिजारत का महफूज निकल गया है, अब जंग की ज़रूरत नहीं है। तो कबीले जोहरा के लोग क्या हो गए,
वो पैगाम पहुंचने के बाद वापस चले गए, लेकिन अबू जहल बराबर आगे बढ़ता रहा। तो जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ना इत्तला मिली कि अबू जहल क्या करने वाला है, लश्कर के साथ मदीने पर हमला करने का वो इरादा क्या करता है वो रखता है, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन और अंसार से मशवरा किया कि क्या किया जाए। तो मुहाजिरीन और अंसार ने जो है ना हर हाल में जान माल हर हैसियत से सरकार की मदद करने की जो है ना उन्होंने की। उस वक्त तक अभी जिहाद का हुक्म हासिल नहीं आया था, उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को जिहाद की इजाज़त दी कि उदीना लिल्लदीना युकातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाह अला नसरिहिम लक़दीर, कि जिहाद का हुक्म दिया गया और वजह ये बतलाई गई कि मुसलमानों पर जुल्म किया गया, मुसलमान मजलूम हैं, लिहाजा वो अपने डिफेंस में क्या कर सकते हैं, जिहाद कर सकते हैं। तो ये जो जिहाद जंगे बदर का जो जिहाद था ये मुसलमानों की तरफ से जुल्म नहीं था बल्कि ये डिफेंस में लड़ी जाने वाली लड़ाई थी, डिफेंस में लड़ी जाने वाली क्या थी, लड़ाई थी। और उसका मकसद क्या था कि मुसलमान जब आए थे मदीने में तो कुफार से, यहूदियों से, नसारा से सबसे उन्होंने क्या किया था, मुआहदा जो है ना किया था। अगर मुसलमान जो है ना अगर कुफार से न लड़ते तो जब मदीने के कुफार कुरैश मदीने पर हमला करते तो जाहिर सी बात है उन पर मदीने वालों पर गुस्सा था, उनको मुसलमानों पर भी था, और मुसलमानों को न मारने की वजह से, बाहर न निकालने की वजह से मुसलमानों के अलावा दीगर कौमों पर भी गुस्सा था। तो लिहाजा वो क्या करते, यहूदियों पर भी हमला करते, नसरानियों पर भी हमला करते, गैर मुस्लिमों पर भी हमला करते, उनकी इबादतगाहों को भी ढा देते, मस्जिदों को भी ढा देते, उनकी जो है ना उसको भी ढा देते। तो लिहाजा अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिहाद का हुक्म न देता और मुसलमान हिफाजत के लिए, मुदाफ़ात के लिए खड़े न होते, तो कुरान में यह हुक्म बयान किया गया है कि मुसलमानों को जिहाद की इजाज़त इसी वजह से दी गई कि उन पर जुल्म किया गया, उनको अपने घरों से निकाल दिया गया और उन पर उनको सताया गया। फिर उसके बाद मदीने को आए तो यहाँ पर भी उन्हें चैन से नहीं रहने दिया जा रहा है। तो लिहाजा जब जुल्म हद से बढ़ गया तो फिर मुदाफ़ात की इजाज़त दी गई, मुदाफ़ात की इजाज़त दी गई। तो इस्लाम कहता है कि अगर कोई आपके साथ जुल्म करे तो माफ़ कर दो, लेकिन अगर जुल्म करना, अगर आपका माफ़ करना उसकी हिम्मत बढ़ा रहा है, उसके जुल्म में इजाफे का सबब बन रहा है, तो फिर उसकी मुदाफ़ात करना, उसका डिफेंस करने की इजाज़त इस्लाम ने क्या की है, दी है। लेकिन उस मामले में उतना ही हक करना चाहिए, उसके जवाब देना चाहिए जितना उसने आप पर जुल्म जो है ना किया है। तो लिहाजा डिफेंस के लिए अगर अल्लाह, अगर मुसलमान इस जंग के लिए खड़े न होते जिहाद के लिए, तो नतीजा क्या बताया जा रहा है, लहुद्दीम सवामी वबियाउ वसलावातु वमसाजिदु युज़करु फी हस्मिल्लाहि कथीरा, के जो है ना अगर मुसलमान इस जंग के लिए, बदर के लिए खड़े न होते, कुफार अगर हमला करते तो जो है ना यहूदियों की इबादतगाहें भी महफूज नहीं रहती, नसरानियों की इबादतगाहें भी महफूज नहीं रहती, मुसलमानों की मस्जिदें भी महफूज नहीं रहती, और जो है ना गैर मुस्लिमों की इबादतगाहें भी महफूज नहीं रहती। तो लिहाजा मुसलमानों को अब तक जंग का हुक्म नहीं दिया गया था, अब जंग का जो है ना हुक्म दिया गया। बाज़ नादान ये कहते हैं कि मुसलमान जब तक मक्के में थे कमज़ोर थे, इसलिए उन्हें वो जंग नहीं किए, जब मदीने में आ गए तो उनकी मेजॉरिटी बढ़ गई तो लिहाजा अब ताकत मिल गई तो जंग कर रहे हैं, ये बाज़ नादानों ने कहा। लेकिन ये हकीकत नहीं है, ये तासुब पसंदी है, इसलिए कि यकीनन मदीने में मुसलमानों की तादाद, मक्के में मुसलमानों की तादाद थोड़ी थी, लेकिन दुश्मन भी सिर्फ एक ही था, कुफ्फार और मुशरिकीन। लेकिन जब मदीने में सरकार तशरीफ़ लाए तो यकीनन जो है ना मुसलमानों की तादाद थोड़ी बहुत बढ़ गई, लेकिन दुश्मन भी पांच हो गए, दुश्मन भी पांच हो गए, यहाँ तक बढ़ गई। तो लिहाजा जिहाद करना तकवियत के, ताकत के हासिल होने की वजह से नहीं था, बल्कि जो है ना ये सेल्फ डिफेंस के लिए और इबादतगाहों की हिफाजत के लिए था। तो बहरहाल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया, तो तकरीबन सहाबा ने क्या किया मालूम है, जो है ना जानिसारी का मुहाजिरीन और अंसार ने सबूत दिया। तो लिहाजा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को 313 सहाबा की जो है ना जमात के साथ निकल पड़े। 313 सहाबा में 60 मुहाजिरीन थे जो मक्के से हिजरत करके आए थे जो सरकार के साथ, और बाकी के पूरे 200 तकरीबन 253 जो है ना वो अंसार थे। तो हम इस काफिले का हाल ये था, 313 लोग थे, इसमें इनके पास सिर्फ 70 ऊँट थे, 2 घोड़े थे, हथियार भी उतना ज़्यादा नहीं था, कोई मुसल्लह ये काफिला जो है ना नहीं था। तो लिहाजा वो 70 ऊँटों में सरकार ने एक एक ऊँट पर 3-3 सहाबा की बारी रख दी थी कि 3-3 जो है ना वो करना चाहिए,
तीन तीन लोग ऊंट पर बारी बारी सवार होंगे, बारी बारी पैदल चलेंगे। सरकार ने भी अपने ऊंट को अपने लिए खास नहीं किया था, बल्कि अपने ऊंट पर भी उन सरकार ने अपने ऊंट को भी तीन लोगों में तकसीम कर दिया था, अबू लुबाबा, अली रजी अल्लाह तआला और सरकार। तो जब सरकार की बारी आती तो सरकार सवार होते थे, लेकिन जब अबू लुबाबा या अली रजी अल्लाह तआला की बारी आती तो सरकार उनको सवार होने के लिए कहते, तो वो कहते कि या रसूल अल्लाह हम पैदल चल लेंगे, आप सवार हो जाइए। सरकार उनको जो है ना ये कहकर टाल देते, तुम्हारे पास मेरे से ज़्यादा ताकत है चलने की, मैं तुमसे ज़्यादा चलने की ताकत रखता हूँ, ये कहकर जो है ना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सवार करवाते थे। नऊज़ बिल्लाह, ये फ़ख्र के तौर पर नहीं था, उनको उनका हिस्सा देने के लिए था। ये मुसावात का नमूना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायनात को पेश किया कि बराबरी, यह इंसाफ और मुसावात और अदल किसको कहते हैं। तो बहरहाल ये काफिला निकल पड़ा। काफिले के कुछ दूर जाने के बाद सरकार ने लश्कर का जायज़ा लिया और कुछ वहाँ पर जो है ना जो बच्चे छोटे छोटे काफिले में शामिल हो गए थे उनको क्या कर दिया, निकाल दिया गया। और उसके बाद कुछ दूर और जाने के बाद अबू लुबाबा जो सरकार के साथ थे उनको मदीने का जो है ना जिम्मेदारी दे दी। और मदीने से निकलते वक्त उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अहलिया जो सरकार की साहिबजादी थी रुखैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, वो बीमार थी। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदीने में ही रहने का हुक्म दिया, जंग में आने की इजाज़त नहीं दी। लेकिन बाद में जब जंगे बदर में फतह हुई जंगे बदर को, तो सरकार ने उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जंगे बदर में शामिल लोगों में शुमार फरमाया, क्योंकि सरकार के हुक्म से वो रुके हुए थे। तो बहरहाल निकले, आगे निकल कर चले गए बदर। बदर जो एक बस्ती है मदीने मुनव्वरा से तकरीबन 193 किलोमीटर पर, जो है ना एक बदर की बस्ती आज भी मौजूद है वो बस्ती। तो लिहाजा आप वहाँ पर जो है ना सरकार तशरीफ ले गए। जब तक मैदान बदर में सरकार पहुँचते, अबू जहल का लश्कर जो है जो सख्त ज़मीन थी, जो जंग के लिए मौजू ज़मीन थी और पानी के कुएँ थे, उन पर वो कुफ्फार का लश्कर कब्ज़ा कर चुका था। मुसलमानों के हक़ में जो ज़मीन आई थी वो रेतीली ज़मीन थी, और रेतीली ज़मीन में चलना या जंग करना बड़ा मुश्किल होता है, उससे स्टैमिना जल्दी आउट हो जाता है। फिर जो है ना अरब की गर्मी, फिर रमज़ान के रोज़ों की हालत में, तो लिहाजा तो मुसलमान जब पहुँचे तो उन्हें ना पानी का कोई कुआं मिला, ना मौजू ज़मीन उन्हें नसीब हुई। तो लिहाजा हुआ क्या, नतीजे में जो है ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतें नाजिल हुई और अल्लाह ने बारिश को बरसाया, जिसकी वजह से ज़मीन दब गई और जंग के लिए हमवार हो गई। और सहाबा ने वहाँ जो है ना ऐसे दायरे बनाकर, ऐसे छोटे छोटे कुएँ बनाकर बारिश के पानी को उसमें क्या कर लिया, स्टोर कर लिया। लेकिन क़ुरबान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत पर कि मुसलमान जो कुओं में, जो गढ़ों में पानी को स्टोर कर लिए थे, कुफ्फार अगर उसमें से आकर पानी पीना चाहते तो उन्हें मना नहीं किया जाता था। तो बहरहाल जो है ना वो वक्त आया, जंगे बदर में आया, सुबह में कल के दिन बदर का मारिका और जंग होने वाली है। एक दिन कबल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान का जायज़ा लिया और बतला दिया कि यहाँ अबू जहल मरेगा, यहाँ उदबा मरेगा, यहाँ शैबा की लाश गिरेगी। अबू लहब किसी वजह से ये जंग में शामिल नहीं हो सका था, बच गया इस वजह से। तो जो है ना यहाँ उन गिरेगा, यहाँ तमाम जो है ना कुफ्फार की लाशों की जगह सरकार ने क्या कर दी, जो है ना बतला दी। और वो जंग मैदान बदर में कौन कहाँ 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 गिरेगा वो बतला दिया। उसके बाद रात हुई तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक ऊंचे मुकाम पर एक जो है ना एक खैमा, एक डेरे के तौर पर खैमा बनाया गया था। आज वहाँ मस्जिद अरीश नामी एक मस्जिद है, मस्जिद बनी हुई है। तो लिहाजा वहाँ ऊँचे वहाँ जहाँ से पूरा मैदान क्या होता था नज़र आता था, आज भी वो मुकाम से देखो आप वो मुकाम क्या होता है नज़र आता है। तो सरकार रात में, सहाबा तो सो गए लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात गिरिया वजारी करते रहे, अल्लाह से दुआएं करते रहे कि परवरदिगारा ये मुट्ठी भर मुसलमान अगर शहीद हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर रूए ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला बाकी नहीं रहेगा। रातें दुआओं में गुजरी, सुबह हुई, सरकार ने सफ़े दुरुस्त फरमाई। उस ज़माने के जंगी क़ानून के मुताबिक, पहले उधर से एक लश्कर में से एक बहादुर आता, इधर से एक बहादुर आता, पहले एक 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 लड़ाई होती, उसके बाद फिर हर तरफ से लड़ाई जो है ना शुरू हो जाती। तो शुरू शुरू में ऐसा ही हुआ, तफसीलात हैं लेकिन मैं मुख्तसर बात बता रहा हूँ। तो लिहाजा उसके बाद दोनों जो है ना घमसान की लड़ाई जो है शुरू हुई और शुरू होकर जंग तेज़ी से जारी हो गई और मुसलमान जो है ना मुसलमानों ने भी बड़ी बहादुरी का जो है ना मुजाहरा किया। इस जंग में 70 कुफ्फार कत्ल किए गए और 70 क़ैद कर लिए गए और 14 मुसलमान तकरीबन शहीद हो गए। उनके नाम आज भी वो मस्जिद अरीश के पास एक कतबे में एक पत्थर पर लिखे हुए हैं। तो बहरहाल मज़ारात के कुछ निशानात आपको नज़र नहीं आएंगे मगर वो मुकाम नाम तो आज भी वो सहाबा के कमर में लिखे हुए हैं। और उनके नाम से, उनके वसीले से दुआ भी की जाए तो दुआ मकबूल होती है।
समझे। तो बहरहाल अगर कभी वहाँ जाने का अल्लाह आपको इत्तेफाक़ो नसीब में रखे तो जाइए वहाँ, दुआ कीजिए। और जो है ना अगर एक कैफियत के साथ, हालात के साथ मालूम रखकर आप जाएँ तो वहाँ एक कैफियत भी आपको जो है ना महसूस होगी। अब आम अंदाज़ में जाएँ तो वैसा कोई वो ज़रूरी नहीं है, हर एक की अपनी अपनी कैफियत की बात है। तो बहरहाल अज़ीज़ान मोहतरम, इस जंग में जो है ना शैतान जो है अपने लश्कर के साथ शामिल हुआ था इंसानों की शक्ल में। शैतान जो है सुराका बिन मालिक की शक्ल में आया था, उसका लश्कर कबीले बनू मुदलिज एक कबीला है उनके लोगों की शक्ल में आया था। तो शैतान जब अपना लश्कर लेकर जो है ना शरीक हुआ उसमें, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सरकार की मदद के लिए फरिश्तों को आया भेजा, और फरिश्ते जो है ना इंसानों की शक्ल में आए, पहले 1000, बाद में 3000, बाद में 5000, इस तरह तकरीबन 9000 फरिश्ते जो है ना आए। और फरिश्ते जंगी लिबास में और घोड़ों पर सवार थे। बाज़ रिवायतों में आया है कि पीले अमामे बंधे हुए थे, बाज़ रिवायतों में सफ़ेद अमामों का जिक्र है, बाज़ रिवायतों में काले अमामे जो है ना फरिश्ते बंधे हुए थे। हो सकता है हर तरह के अमामे क्या है बंधे हुए हों, जिससे तमाम रिवायतों की क्या हो जाती है तदबीक हो जाती है, समझे। तो हर तरह के अमामे बंधे, तो बहरहाल फरिश्ते भी जो है ना ये करे थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है ना उनको फरिश्तों को भेजने से पहले जंग की तालीम भी दी थी, फज़रिबू फ़ौक़ल आनाक़ी वज़रिबू मिनहुम कुल्ला बनान, कि अल्लाह ने फरमाया कि देखो फरिश्तों जब तुम कुफ़ार से जंग करो तो उनकी गर्दनें मारो और उनके पूरे काट दो, ये उंगलियों के जो ऊपरी जो हिस्सा होता है पूरे काट दो। तो लिहाजा फरिश्तों ने जिसको मारा उसकी निशानी ये थी कि जहाँ ज़ख्म होता वहाँ दाग की निशानी पड़ गई थी, दाग होता नहीं दाग, तो वैसी टाइप की, तो वो फरिश्तों का मकतूल था वो। तो बहरहाल जब जंग मुकम्मल हो गई तो जिब्रील अमीन जो है ना जंगी लिबास में सरकार की बारगाह में आए, आकर अर्ज़ किए कि या रसूलल्लाह, अल्लाह आपको सलाम भेजता है आप पर, और जो है ना फरमाता मुझे हुक्म दिया है अल्लाह ने कि जब तक मुस्तफ़ा खुश ना हो जाए, राज़ी ना हो जाए, वापस ना आना। तो लिहाजा सरकार ने फरमाया जाओ मैं राज़ी हूँ। उसके बाद जिब्रील अमीन चले गए, वो कुफ़ार 70 शहीद हो गए, नऊज़ बिल्लाह कुफ़ार 70 कत्ल हो गए थे, और जो है ना 70 जो है ना क़ैदी बना दिए गए थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम कुफ़ार की लाशों को जो है ना बद्र, वहाँ एक कुआँ था उसमें डालने का हुक्म दिया गया, लेकिन उमैया बिन खल्फ की लाश जो है ना मोटी फूल चुकी थी, लिबास जब निकाला जा रहा था तो टुकड़े हो रही थी, तो उसको वहीं ज़मीन में धंसा देने का हुक्म दिया। उसके बाद 70 जो है ना क़ैदियों को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में तकसीम फरमाया, और सहाबा ने उनके साथ जो हुस्न सलूक किया कि खुद खजूर अपने घर वालों को खजूर खिलाते और जो है ना उनके सामने खाना पेश करते थे, तो बहुत से कैदी उसमें जो है सरकार के और सहाबा के अखलाक को देखकर मुसलमान हो गए। बहरहाल फिल वक्त कैदी तो क्या कर दिए गए, तकसीम कर दिए गए, लेकिन जो है ना अब वो कैदियों के ताल्लुक से सलूक क्या किया जाना चाहिए, वो सलूक क्या किया उस बारे में मशवरा हुआ। तो उस वक्त जो है ना कानून ये था कि जंग में जो भी कैदी पकड़े जाते वो मार दिए जाते थे, और ये तो कानून था, जंगी कानून था। दो मसलिहतें भी थी कि दो मसलिहतों के पेश नज़र इस कैदी जो कुफ़ार कैद होके आए थे उनको मारना मसलिहत के मुताबिक था, मारना ऐन मसलिहत था। उसमें दो मसलिहतें क्या थी, एक तो ये कि मुसलमानों को उन्होंने मक्के में तरह तरह से सताया, फिर मदीने में भी चैन से रहने नहीं दिया, तो लिहाजा मुसलमानों के दिलों में उनके इंतकाम का जज्बा था, तो उनको ख़त्म करना ही ये इंतकाम की आग को ख़त्म करने के मुतरा का ख़त्म करने की मसलिहत थी। ये भी एक वजह ये भी थी। दूसरी वजह ये भी थी कि ये इस्लाम की मुसलमानों की पहली जंग थी, तो कुफ़ार पर एक रोब डालना मकसूद था, फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द बेस्ट इंप्रेशन। तो इस मसलिहत के तहत देखा जाए तो भी वो कैदियों को कत्ल करना ही मुनासिब था। तीन वजूहात, कानून की बुनियाद पर इंतकाम की आग को ठंडा करने के लिए और रोब को जो है ना जमाने के लिए, ये तीन मसलिहतें ऐसी थी जो तायीद कर रही थी इस बात की कि कुफ़ार को कत्ल किया जाए, वो जो कैदी है उनको कत्ल कर दिया जाए। लेकिन जो है ना कानून भी था उस ज़माने का। तो उसके बाद मशवरा हुआ, तो सही है जो है ना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि जो है ना जिस तरह जंग में हमने अपने रिश्तेदारों को मुकाबले में आया तो उनको कत्ल कर दिया था, क्योंकि जो लोग जो सहाबा के जो रिश्तेदार मुसलमान नहीं हुए तो जाहिर सी बात है वो जंग में मुकाबले में आ गए थे, तो सहाबा ने उनको भी देखा नहीं जो है ना, रिश्तेदारी को नहीं देखा, रिश्ते इस्लाम का लिहाज रखते हुए उन्होंने क्या कर दिया, उनको भी ख़त्म कर दिया। तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने कहा कि तमाम कैदियों को कत्ल कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये और कत्ल भी ऐसा कि हर कैदी क्या को उसका रिश्तेदार कत्ल करेगा, हर कैदी को उसका रिश्तेदार
قتل کرے گا۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے اس سے مشورہ کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ ان قیدیوں میں جو مالدار ہیں ان کو پیسے لے کر فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے، اس طرح اسلام کے لیے جہاد کے لیے ہتھیار خریدنے میں مدد بھی مل جائے گی، اسلام کی ایک مالی مدد بھی ہو جائے گی۔ اس میں جو غریب ہیں وہ اگر کوئی ہنر مند ہے تو وہ مسلمان بچوں کو 10 بچوں کو ہنر سکھائے گا، اگر کوئی لکھنا پڑھنا جانتا ہے تو وہ مسلمانوں کے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھائے گا، اس سے مسلمانوں کی تعلیمی مدد ہو جائے گی، مالی مدد ہو جائے گی، تعلیم۔ سرکار نے بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کو پسند کیا، لیکن اللہ کی مرضی کچھ اور تھی۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کی آیت نازل فرمائی اور فرمایا ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یثخن فی الارض تریدون عرض الدنیا واللہ یرید الاخرہ، کہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اور سرکار کی تائید اتنی زیادہ پسند نہیں آئی، اتنی زیادہ پسند جو ہے نا نہیں، بلکہ اس کے مقابلے میں جو ہے نا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اللہ رب العزت کو پسند آئی۔ تو اللہ نے آیت نازل فرما کر ان سے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا کہ جو ہے نا کسی نبی کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کے پاس قیدی ہوں، وہ بجائے ان کو ختم کرنے کے جو ہے نا ان سے مال و دولت لیتے ہو، تو لہذا تم جو ہے نا دنیا کی دولت کو دیکھتے ہو، اللہ آخرت کو دیکھتا ہے۔ تو اس طرح ایک حیثیت سے اللہ نے جو ہے نا اپنی پسند کا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کی پسندیدگی کا اظہار فرمایا۔ یہاں ناراضگی کا مطلب آپ ہرگز یہ نہ لے کہ یہ کوئی گناہ تھا اللہ ناراض ہو گیا غضب میں آ گیا، نہیں، فیصلے کے معاملے میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو پسند کیا گیا، وہ غلط تھا ہرگز یہ نہیں تھا، بلکہ اس میں تو مسلمانوں کی مالی اور تعلیمی جو ہے نا مدد تھی، لیکن حالات اور موقع کے پیش نظر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے زیادہ مناسب تھی، وہ غلط نہیں تھی، یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھ لیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے اور سرکار کی تائید یہ غلط نہیں تھی، ان کے پیش نظر مسلمانوں کا مالی اور جو ہے نا یہ علمی فائدہ مقصود تھا، لیکن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیش نظر اسلام کا غلبہ اور ایک روپ ڈالنا یہ کیا ہے معلوم پیش نظر تھا۔ دو بھی اپنی جگہ رائے تھی، لیکن بہتر موقع اور محل کے لحاظ سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے وہ بھی صحیح تھی، یہ زیادہ صحیح تھی۔ تو لہٰذا الغرض عزیزان، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے بھی صحیح تھی، لیکن زیادہ صحیح رائے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معلوم ہوتی تھی موقع اور مناسبت کی لحاظ سے۔ میں نے جیسے بتلایا ایک قانون دو مصلحت ہے۔ تو بہرحال یہ ہو گیا، ہونے کے بعد جو ہے نا یہ اس طرح بدر کا جو ہے نا وہ پیش آیا، واقعہ پیش آیا، یہ 17 رمضان المبارک کو 2 ہجری میں جو ہے نا یہ واقعہ جو ہے نا پیش آیا۔ مسلمانوں نے حالت روزہ میں بلا جنگی سامان کے، بلا زیادہ جو ہے نا سواریوں کے، ایک لشکر پر جو ہے نا فتح حاصل کی اور مسلمانوں کو جو ہے نا اللہ نے غلبہ اور جو ہے نا فتح اور نصرت سے ہمکنار فرمایا۔ تو لہذا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں تعداد مقصود نہیں ہوتی، بلکہ وہ جذبہ ایمانی اور یقین کو دیکھتا ہے۔ تو لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ اللہ کی ذات پر یقین کو پیدا کریں۔ آج ہمارے حالات جو ہمارے اندر ہو رہے ہیں، اللہ کی ذات پر یقین کی کمی اور ہمارے ایمان کی کمی جو ہے نا یہ ہو رہی ہے۔ یقیناً اسلام اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، لیکن اخلاق کہہ کر بزدلانہ مظاہرہ کرنا یا اسلام کے احکامات کے خلاف کام کرنا یہ جو ہے نا یہ اخلاق نہیں ہیں، بلکہ اخلاق اور انسانیت کا دائرہ بھی اسلام نے بتا دیا، اس دائرے میں رہ کر ہمیں اخلاق کا مظاہرہ کرنا ہے۔ کفر و شرک میں تعاون کرنا، کفار کی لاشوں کو نہ دفنانا، یہ اخلاق نہیں ہے اسلام کے، بلکہ بھوکے کو کھانا کھلانا، کمزور کی مدد کرنا، ظالم کو ظلم سے روکنا، مظلوم خواہ کوئی بھی ہو، یہ اسلامی اخلاق ہیں۔ لیکن غیر سے مرعوب ہو کر اخلاق کے نام پر مشرکانہ اعمال کو انجام دینا، مشرکانہ رسوم کو انجام دینا، مشرکانہ اعمال میں تعاون کرنا یا مشرکوں کی تجہیز و تکفین کرنا، یہ اسلام کے احکامات میں سے نہیں ہے، نہ یہ اسلامی اخلاق ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی مسلک ہو، کوئی بھی مذہب کا ہو، غریب ہے پیسے کی ضرورت ہے اس کی مدد کرو، بھوکا ہے کھانا کھلاؤ، ننگا ہے کپڑے پہناؤ، اگر اس پر ظلم ہو رہا ہے تو اس کے ظلم کو روکو اور انسانیت کا جو ہے نا کا لحاظ رکھتے ہوئے اس کے ساتھ انسانیت کا معاملہ کرو، لیکن ان اخلاق کی ادائیگی میں اسلام کا کوئی حکم پامال نہ ہونے پائے، یہ اسلامی اخلاق ہے۔ لیکن آج ہم نے اسلامی اخلاق کے دائرے کو اتنا وسیع کر دیا ہے کہ مشرکانہ اعمال بھی کرنے لگے، مشرکانہ اعمال میں مدد بھی کرنے لگے، یہ اخلاق نہیں ہے، یہ ہماری بزدلی ہے اور غیروں کا روب ہمارے دلوں پر ہے۔
गैरों का रोब हमारे दिलों पर इस कदर छा गया है, हमें किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है, हमें तलवार लेकर गर्दन मारने की भी ज़रूरत नहीं है। हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी ताकत अल्लाह की ज़ात है, हमारे पास दुनिया का सबसे बेहतरीन निज़ाम इस्लाम का निज़ाम मौजूद है, जिसमें आदल व इंसाफ है, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि सारी इंसानियत के लिए। तो लिहाजा हमारे पास हर चीज़ की अहमियत है। लेकिन सरकार ने फरमाया था क़यामत के करीब दुनिया की कौमें तुम पर भूखे भेड़ियों की तरह टूट पड़ेंगी। क्यों? क्या तुम कम? साहबा ने पूछा, क्या या रसूल अल्लाह, क्या हम तादाद में कम होंगे? नहीं, तुम तादाद में तो ज्यादा होंगे, लेकिन तुम्हारे अंदर वाहन की बीमारी होगी। वाहन की बीमारी का मतलब क्या है? कि वाहन की बीमारी यह है कि वो दुनिया की मोहब्बत और मौत का खौफ तुम्हारे दिलों में हो जाएगा। तो मैं मतलब मेरा बोलने का यह नहीं कि आप तलवार लेकर निकल जाओ, बंदूक लेकर निकल जाओ, मारो। नहीं, हमें डरने की जरूरत नहीं है, जो है ना, कमजोर होने की जरूरत नहीं है। हमें अदल व इंसाफ के रास्ते पर चलना है, इंसानियत की भलाई के लिए सोचना है। कोई भी वो इंसान क्यों ना हो, उसके साथ हुस्न सुलूक हमारा होना चाहिए, लेकिन हमारा बुजदिलाना मुजाहरा, हमारे इस्लाम इसकी इजाजत जो है ना नहीं देता। क्योंकि अल्लाह की जात पर आपका कामिल यकीन होगा तो आप एक भी हैं तो सौ भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, बशर्ते कि आपको अल्लाह की जात पर और उसकी मदद पर यकीन हो। यहाँ तो तीन गुना ज्यादा थे। आप अब सीरत आगे पढ़ेंगे, बाज जंगे ऐसी हुई है जिनमें इस्लाम के खिलाफ में जो है ना 10-10 गुना ज्यादा फौज थी, लेकिन मुसलमानों ने तादाद को नहीं देखा, अल्लाह की मदद पर उनकी नजर थी। तो लिहाजा आपको जो है ना हक के रास्ते पर कायम होना है, हक पर अमल करना है, और हक कहना है, और हक को जो है ना अपनाना है। हमें किसी के डर से बुजदिलाना मुजाहरा करते हुए इस्लाम के रास्ते को या हक्कानियत के रास्ते को छोड़ने की जरूरत जो है ना हमें जो है ना नहीं है। यही हमारी इस्लामी तालीमात है। हाँ, इंसानियत खा वो कोई भी हो इंसान, इंसानियत के साथ हुस्न सुलूक, ये इस्लाम इसकी तालीम देता है। तो हमें इस बात की ज़रूरत है कि अखलाक के दायरे को जो हमने खींच कर बड़ा कर दिया है, वो हमारा अपना बड़ा किया हुआ है, लेकिन इस्लाम की जो तालीमात थी वो हर इंसान के साथ हुस्न सुलूक हो, लेकिन दायरे इस्लामी के तहत रहकर अहकामात इस्लाम उससे पामाल जो है ना होने जो है ना पाए। आप विकार के साथ रहिए, आप रोब दबदबे के साथ रहिए, आप अपने मजहब पर, इस्लाम पर जो है ना संजीदगी के साथ अमल पैरा रहिए, और किसी मजलूम पर जुल्म किया जाए, खा वो किसी मजहब का हो, उसको रोकने की कोशिश कीजिए, लेकिन आपके अंदर बुजदिली और जी हुजूरी की कैफियत तुम्हारे अंदर नहीं होनी चाहिए। क्योंकि जो है ना मुसलमान बुजदिल कभी भी नहीं होता, बल्कि वो एक बाहिम्मत होता है, हालात का मुकाबला करता है और हालात का सामना करता है, और अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखता है, और हक़ के रास्ते पर चलता है, और हक़ कहता है। लेकिन हक कहने का मतलब यह भी ना समझे कि आप क्या करें बेतुका निकल जाए, बल्कि हक का मतलब यह है कि जब सच कहने की बात आई तो सच कहें, और सच का फैसला करने की बात आए, फैसले की, तो हक के रास्ते को और सच के रास्ते को क्या करें, इख्तियार किए करें। और किसी के साथ हुस्न सुलूक का मामला भी आ जाए तो इस्लाम के अहकामात को क्या करें, पेश नजर रखकर हमें यह काम करना चाहिए। तो बहरहाल यह हमें जो है ना यह चंद बातें थी जो आप हजरात के सामने रखी गई। अब जो है ना मसाइल के हवाले से भी मैंने बात रखी थी कि ये तो हमारा सीरत के हवाले से आज ज़रा बड़ी बात ज़्यादा हो गई। तो जो है अब जो है ना आदाब में से आपको कुछ बातें बयान की जाती हैं कि खाने पीने के आदाब का सिलसिला चल रहा था। खाने पीने के आदाब में एक अदब ये है कि खाने का लुखमा निवाला अगर ज़मीन पर गिर जाए तो फिर क्या कीजिए, उसको उठाकर साफ़ कीजिए, या धोने की ज़रूरत पड़ती है तो धोकर क्या कीजिए, उसको खा लीजिए, और अगर वो धोने के या खाने के काबिल नहीं रहा तो ज़ाये करने के बजाय किसी जानवर और परिंदे को क्या कर दीजिए, खिला दीजिए। इस अदब को पेश नज़र रखने के बाद अब हमें हमारे दावतों का जायज़ा लेने की हमें क्या है मालूम है, ज़रूरत है। कि एक हम खाते रहते हैं, दूसरा आते इसको फेंक दिए, आधा खा लिए, फेंक दिए, दूसरा शुरू हो गए, वो आधा खाए फेंक दिए, दूसरा तीसरा शुरू हो गए, आधा खाए फेंक दिए, ये तीसरा क्या हो गए, शुरू हो गए। ये हमारी दावतों का हाल हो गया। खाने में कई कितना बहुत ज़्यादा जो है ना खाना ज़ाय होता है। तो लिहाजा सर्वे के मुताबिक ये बतलाया गया है कि हैदराबाद में जितनी खाने के ज़ाय होता है वो कभी हिंदुस्तान में किसी और इलाके में नहीं होता। कहीं कुछ ज़ाय हो रहा, आठ आठ दस दस पका रहे हैं, किधर भी पूरा नहीं हो रहा, कोई भी उन खाने से कर रहा, खाने वाला खुद परेशान है क्या खाऊँ क्या नहीं, समझे। तो बहरहाल खुलासे गुफ्तगु, तो खाना अगर दस्तर पर गिर जाए तो उसको उठा लें, उसको उठा कर खाएँ,
और अगर कुछ गर्द लग जाए तो उसको साफ करके खाएं, नहीं खाने के काबिल है तो वो जानवरों को डाल दे जो है ना। और जो दावत में जो दस्तरखान उठाए जाते हैं वो एहतमाम करने वाले जो लोग हैं उनसे भी मेरी ये गुजारिश है कि खाने और जो चीज़ें बच जाती हैं उसको ज़ाय मत करें, कम अज़ कम जानवरों का पेट क्या करें जो है ना भर दें, उसको ज़ाय ना करें, और बचे हुए खाने को किसी गरीबों में क्या कर दें, तकसीम कर दें, तो बहरहाल उसको ज़ाय ना होने दें। ये बात है दूसरी बात। और तीसरी बात, खाने की प्लेट जब आपके सामने रखी हुई है तो दो बातें हैं, या तो वो प्लेट में मुख्तलिफ किस्म का खाना रखा हुआ होगा या एक किस्म का खाना रखा हुआ होगा। अगर मुख्तलिफ किस्म का खाना रखा हुआ है तो आप किसी भी तरफ से खा सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से, वहाँ से, वहाँ से। लेकिन अगर एक किस्म का खाना अगर आपका रखा हुआ है तो फिर आपको अपनी जानिब जो खाने का हिस्सा है उस तरफ से खाना चाहिए, उस तरफ से जो है ना आपको खाना चाहिए। तो लिहाजा जिस जानिब आपका हिस्सा है, एक किस्म का खाना हो, नहीं कई किस्म का है, तो हर तरफ से आप लेकर खा सकते हैं। और तीसरी जो अदब बताया गया है, खाते वक्त बिल्कुल खामोश ना रहें, बल्कि कुछ अच्छी अच्छी बातें भी करें, वो दीन की हो तो और बेहतर है, या ना भी हो तो दुनिया की भी हो तो अच्छी बातें, फ़ायदे की बातें क्या करें, करें, मालूमात है, इल्म में इजाफा है, या कोई अच्छा काम करना चाह रहे हैं तो उस पर गुफ्तगू आप कर रहे हैं, तो बहरहाल अच्छी बातें खाने के वक्त करें, खामोशी से खाना ये गैरों का तरीका बतलाया गया है। तो लिहाजा अच्छी अच्छी बातें करें, और ऐसी बातें ना करें जिससे लोगों को किंदराहट होती हो, नापसंदीदगी होती हो, जैसे खै का जिक्र, मतली का जिक्र, या गिलाजत का जिक्र, या ऐसी चीज़ें जिससे लोगों को कहे किंदराहट होती हो, तो ऐसी हरकतें भी क्या करें, ऐसी बातें भी ना करें, ऐसे काम भी ना करें जिससे लोगों को क्या होता है एक किस्म की किंदराहट और नापसंदीदगी जाहिर होती है। कैसे, मिसाल के तौर पर आपको बतलाता, चलो बिरयानी का चमचा लेके सालन में डाल रहे हैं, दही का चमचा लेके मीठे में डाल रहे हैं, मीठे में डाल रहे हैं, बिरयानी की प्लेट पे वो प्लेट रख दे रही, वो प्लेट पे ये प्लेट रख दे रही, मीठे की प्लेट पे वो रख दे रहे, पूरा उसको क्या करें, नीचे प्लेटें साफ होती नहीं, कुर्ते लाए थे वो प्लेट लाए रख दिए, उस पे लाए ये रख दिए, उस पे लाए ये रख दिए, ये सब खराबियां, जो खाना ज़ाय होता है, ये जो खराबी पैदा होती है, ये जो है ना ये इस वजह से होती है कि ज़्यादा आइटम जब आप बनाते हैं तो जाहिर सी बात है ये तमाम चीज़ें होती हैं, दस्तरखान तंग हो जाता है, अब लोग जो है ना इधर का उधर, उधर का इधर, उधर का इधर क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। तो खाते वक्त जो ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए जो सामने वाले को नापसंद है, और ऐसी बात भी, ऐसी हरकत भी नहीं करनी चाहिए जो सामने वाले को नापसंद हो। और खाते वक्त इस बात का भी लिहाज रखें कि ऐसे खाने का आपका अंदाज़ हो, कोई भी बिरयानी में से जो है ना कोई भी चीज़ ले रहे हैं आप, कोई भी आइटम आप ले रहे हैं, तो बाजू वालों का, सबके बैठे हुए लोगों का क्या कर दीजिए मालूम, ख्याल करते हुए क्या कीजिए जो है ना वो आप कीजिए। ऐसा नहीं कि बिरयानी में से आ गए पूरे जो है ना आप डालिए, नगद नगद पूरे डालिए, खाली चावल रख रहे हैं, या खाना वो आया वो पूरा डालिए, ये आया ये पूरा डालिए, नहीं, आमतौर पर एक हिसाब से रखा जाता है, टेबल में आठ प्लेट होते हैं, आठ पीसेस वगैरह ऐसा रखे जाते हैं, तो आप पूरे क्या कर रहे हैं मालूम, उसको ये कर रहे हैं, ऐसी जो है ना ये हरकत नहीं करनी चाहिए, ये अखलाक से जो है ना गिरी हुई हरकत है, इस तरह का काम, इस तरह से ये खाने के आदाब और अखलाक के खिलाफ भी है। तो ये चंद बातें आदाब और अखलाक के हवाले से बयान की गई। आखिरी बात जो मसाइल में मैं आपके सामने बता रहा था, गुसल के फ़राइज का जिक्र किया जा रहा था, पहला तो एहतलाम, पहला तो बेदारी की हालत में गुसल मादे मनविया का खारिज हो जाना, और दूसरा एहतलाम, और तीसरा जो है ना वती। वती का मतलब क्या है आपको समझाने के लिए, आम तौर पर हम बिस्तरी या मुबाशरत आप समझ सकते हैं, हम बिस्तरी या मुबाशरत, ये आप वती के माना में, वती के माना तो अलग हैं अरबी का लफ्ज़ है, माना अलग है, लेकिन आपको समझाने के लिए बात बता रहा हूँ। अगर कोई आदमी, कोई बालिग आदमी, अगर कोई बालिग जो है ना आदमी, दो किसी आदमी, बालिग आदमी की शर्मगाह का वो हिस्सा जो सामने का हिस्सा है, जो खतना किया जाता है, जिसको सुपारी कहते हैं, खतना के बाद खुल जाता है सामने का जो सरा जिसको कहते हैं, अगर किसी आदमी का सरा किसी औरत की सामने की शर्मगाह में, या किसी औरत या मर्द की पीछे की शर्मगाह में अगर इस कदर छुप जाता है कि वो नज़र नहीं आता, तो गुसल फ़र्ज हो जाता है, खा मादे मनविया खारिज हो के ना हो। समझ रहे हैं बात को आप? किसी आदमी की शर्मगाह का जो सरा होता है वो किसी औरत या औरत की सामने की शर्मगाह में, और किसी औरत या मर्द दोनों की जो है ना पीछे की शर्मगाह में अगर इस कदर छुप जाता है कि वो नज़र नहीं आता, तो इससे क्या हो जाता है, गुसल फ़र्ज हो जाता है, गुसल फ़र्ज हो जाता है। दोनों पर गुसल फ़र्ज होता है या एक पर? अगर दोनों बालिग हैं तो दोनों पर गुसल क्या हो जाता है, फ़र्ज हो जाता है। दोनों बालिग हैं तो दोनों पर गुसल फ़र्ज हो जाता है। और यहाँ एक गुंजाइश ये भी है, एक बारीकी ये भी है
कि अगर औरत की शर्मगाह में पर्दे बकारत हो, औरत की शर्मगाह में पर्दे बकारत होता है, अगर वो पर्दे बकारत हो शर्मगाह में और मर्द आदमी की शर्मगाह का जो सरा है वो औरत के की शर्मगाह में छुप तो गया लेकिन पर्दे बकारत जायल नहीं हुआ, ख़त्म नहीं हुआ, तो औरत पर गुसल फ़र्ज नहीं होता, मर्द पर गुसल फ़र्ज होता है। नहीं, औरत को अगर पर्दे बकारत नहीं था तो फिर उस सूरत में मर्द की शर्मगाह छुप जाता है सरा, तो दोनों पर भी गुसल फ़र्ज हो जाता है अगर दोनों बालिग हों। तो अगर दोनों बालिग हों तो दो सूरतें हैं, अगर औरत को पर्दे बकारत नहीं है तो दोनों पर शर्मगाह का हिस्सा सामने का छुपने से गुसल फ़र्ज हो जाता है। नहीं, अगर औरत को पर्दे बकारत है, मर्द का सरा तो दाखिल हो गया लेकिन वो पर्दा नहीं फटा, तो फिर उस सूरत में औरत पर तो गुसल फ़र्ज नहीं होगा, मर्द पर गुसल फ़र्ज होगा, दोनों अगर बालिग हों तो। ये सूरत है। नहीं, अगर मर्द बालिग है, औरत क्या है मालूम है, बालिग नहीं है, मर्द बालिग है लेकिन औरत बालिग नहीं है, तो बालिग नहीं है तो वहाँ दो सूरतें हैं, या औरत बालिग तो नहीं है लेकिन शहवत है उसके अंदर, जज्बात की कैफियत उसके अंदर है, खरीबुल बुलूग है, समझिए आप, बालिग नहीं है लेकिन जज्बात की कैफियत उसके अंदर है, तो उस सूरत में अगर मर्द वैसी बच्ची से अगर मुबाशरत कर ले तो मर्द का सरा अगर औरत की शर्मगाह में, उस बच्ची की शर्मगाह में छुप जाता है, मर्द पर तो गुसल फ़र्ज हो जाता है लेकिन औरत बालिग नहीं है चूँकि, इसीलिए उस पर गुसल फ़र्ज बच्ची पर नहीं होता, लेकिन एहतियातन गुसल कर ले तो बेहतर है। ये हो गई बात। लेकिन अगर मर्द तो बालिग है लेकिन बच्ची जिस इस कदर छोटी बच्ची है कि उसको शहवत और जज्बात का उसके अंदर कोई मादा नहीं है, मुबाशरत का उसको जो है ना जहन नहीं है, वह जज्बात उसके अंदर कुछ भी नहीं है, इस तरफ ये ख्याल उसका नहीं है, अगर वैसी बच्ची से अगर मर्द क्या होता है मुबाशरत करता है, तो फिर उस सूरत में जो है जब तक मर्द को इंजाल ना हो, मादे मनविया खारिज ना हो, उस वक्त तक मर्द पर गुसल फ़र्ज नहीं होता, सिर्फ सरे के छुपने से गुसल फ़र्ज नहीं होता, अगर वो बच्ची छोटी हो उसके अंदर जज्बात की कैफियत ना हो, बच्ची पर भी गुसल फ़र्ज बालिग नहीं होने की वजह से नहीं होता। तो ये जो है ना मसले थे। इसी तरह जो है ना अगर कोई आदमी मुर्दा इंसान से मुबाशरत कर ले, खा वो मर्द हो कि औरत हो, या किसी जानवर के साथ बदफेली अगर कर ले, तो उस सूरत में जो है ना सिर्फ सरे के छुपने से क्या होता, गुसल फ़र्ज नहीं होता, जब तक के उसका जो है ना मादे मनविया खारिज ना हो, इंजाल ना हो, उस वक्त तक जो है ना गुसल फ़र्ज नहीं होता, मुर्दा इंसान से या किसी जानवर के साथ बदफेली करने की सूरत में। आप बोल रहे हैं ये सब बातें क्या है, ये सब बातें शरीयत में जायज़ नहीं है, पीछे की शर्मगाह से मुबाशरत करना काबिले सज़ा है, मुर्दा इंसान से मुबाशरत करना काबिले सज़ा है, गुनाह कबीरा है, जानवर के साथ भी बुरा अमल करना ये भी काबिले सज़ा है और काबिले गुनाह कबीरा है, लेकिन फिर उसके बावजूद भी शरीयत ये मसले इसलिए बयान करती है कि इंसान इस हद तक गिर सकता है, जब इस हद तक गिर जाए तो फिर वहाँ भी शरीयत उसको बेरहनुमाई के, बगैर रहनुमाई के नहीं छोड़ रही है। ये शरीयत की उमदगी है, इसका मतलब ये नहीं कि शरीयत इसकी इजाज़त देती है ये करो, ये नहीं मतलब, ये तो हद दर्जे गिरी हुई हरकतें हैं, लेकिन अगर इंसान के अंदर ये सलाहियत है कि शैतान जब गालिब हो जाता है तो वो जानवरों से बदतर हो जाता है, अगर ऐसा कोई अमल करे अब वो फिर क्या जो है ना उसके लिए क्या रहनुमाई है, तो रहनुमाई तो एक तो तौबा करना है उसके लिए, तौबा तो है ही है गुनाह की माफ़ी के लिए, लेकिन इबादत के लिए उसे क्या करना है, गुसल उसे करना है, ये बताने के लिए, मसला बताने के लिए है, इसका मतलब ये नहीं कि ये चीज़ें जायज़। और इसी तरह अगर कोई आदमी कंडोम के लगाकर या कोई मुबाशरत अगर बीवी से करता है, वो लगाना जायज़ है नहीं है, कब जायज़ है क्या नहीं है, उसके तफसीली मसाइल में आगे बताऊंगा इंशाल्लाह कभी। अगर कोई आदमी की गुसल की फर्जियत की मैं बात कर रहा हूँ, इसलिए उस हद तक अगर कोई आदमी निरोध या कंडोम का इस्तेमाल करके अपनी बीवी से हम बिस्तरी करता है, किसी भी औरत से हो, लेकिन मैं बीवी इसलिए बोल रहा हूँ कि यह हलाल जरिया है, तो किसी भी औरत से वो मुबाशरत करता हो तो उस सूरत में जो है ना भी गुसल फ़र्ज हो जाएगा, सिर्फ सरे के छुपने से, सिर्फ सरे के छुपने से गुसल क्या हो जाता है, फ़र्ज हो जाता है। अब एक सूरत टेस्ट ट्यूब बेबी की भी है। टेस्ट ट्यूब बेबी में होता क्या है, मर्द आदमी का मादे मनविया निकाला जाता है, अब निकालने के तरीके भी मुख्तलिफ है, निकाला जाता है,
उस मादे मनविया को एक ट्यूब के जरिए से या इंजेक्शन के जरिए से औरत की बच्चेदानी में डाला जाता है, औरत की बच्चेदानी में क्या है डाला जाता है। तो उस सूरत में मर्द पर तो गुसल फ़र्ज हो जाएगा लेकिन औरत पर गुसल फ़र्ज क्यों क्यों वजह क्या है वो तफसीलात में हम नहीं बता सकता, वक्त कमी है, वक्त की कमी है, लेकिन इतना याद रख लीजिए। तो मर्द पर तो गुसल फ़र्ज हो जाता है लेकिन औरत पर जो है ना ट्यूब के ज़रिए से या इंजेक्शन के ज़रिए से अगर मर्द का मादे मनविया जो है ना औरत के रहम में बच्चेदानी में डाला जाता है तो औरत पर गुसल फ़र्ज नहीं होता। मैं यहाँ एक मशवरा आपको दे रहा हूँ कि इस अमल से हत्तल इम्कान इज्तनाब भी कीजिए, बचते भी रहिए, क्योंकि मैंने तजुर्बेकार और मेडिकल फील्ड के लोगों से यह भी सुना है कि जब मादे मनविया का जो है वो मादे मनविया मर्द का औरत के बच्चेदानी में डाला जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि वो अपने शौहर का ही हो। बसा औकात हॉस्पिटल्स और वो जो है ना अपने नाम को बरकरार रखने के लिए, अपनी जो है ना इमेज को बढ़ाने के लिए, अपनी तादाद को कितने लोगों को सक्सेस हुए बताने के लिए भी बसा औकात ये मर्द के मादे में उतनी सलाहियत नहीं है तो दूसरों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये मैंने मेडिकल फील्ड के जो लोग थे जिन्होंने एक अरसा गुजारा है उनसे भी जो है ना ये मैंने सुना है, ये मशवरा है, ये किसी पर तनखीद नहीं है, किसी की बदनामगी नहीं है, ये हो रहा है ये भी मामला। तो लिहाजा चूँकि आप नहीं देखते वो वहाँ पर ना आप जाकर देखते हैं ना आपकी अहलिया को मालूम होता, तो ये हरकत मुनासिब नहीं है। अल्लाह आपके मुकद्दर में अगर आपको औलाद दिया, बहुत से लोग हमारे पास ऐसा होता है कि हमारे पास एक मिजाज कैसा बन गया, शादी होते ही एक साल में बच्चा हो जाना, वो मशीन रहती देखी आप पेप्सी सऊदी में गए तो एक रियाल डालो पेप्सी निकल जाता, तो वैसा जो है ना हमारा मिजाज बन गया। अरे अल्लाह मुकद्दर में रखा तो होता, नहीं रखे तो नहीं होता। गैर ज़रूरी बेचैन बेसब्रा वो शौहर और बीवी की, इधर सास की तरफ से, इधर माँ बाप की तरफ से, शादी में औरत को ही मिलना मुश्किल, वो मुश्किल, अगर नया क्या हुआ शादी हुई बच्चे नहीं हुए, शादी हुई बच्चे नहीं हुए, उसके दिल पर क्या गुजरती है, उसके दिल पर क्या तकलीफ होती है, इसका अंदाज़ा लोगों को नहीं है। ये जिहालत है बताओ, अगर किसी को नहीं हुआ दुआ कीजिए आप, अरे अब तक बच्चे नहीं हुए, वहाँ जाओ यहाँ जाओ वो करो, उसके यह ना ये बिल्कुल गैर अखलाकी हरकत मुझे क्या होती है मालूम होती है। बेसब्रापन का मुजाहरा करने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह मुकद्दर में औलाद रखा है तो किसी न किसी चीज़ के ज़रिए से जो है ना औलाद, हाँ दवाएँ और गोलियों के ज़रिए से आप इलाज कराना चाहते हैं फिर भी एक ज़रिया है, लेकिन जिस ज़रिए में हराम का जो है ना अंदेशा हो उस ज़रिए से इज्तनाब करने की क्या करें आप जो है ना कोशिश करें। हाँ हलाल ज़रिया दवाएँ है या इंजेक्शन से या कोई ऐसी इलाज वगैरह से अगर हो सकता है तो फिर जो है ना एक ज़रिया है उसको जायज़, अगर वो जायज़ तरीके से हो रहा है तो फिर उसको आप इख्तियार कर सकते हैं, लेकिन ये मसले में ये भी एक गुंजाइश है। मैं ये नहीं कहता कि हर जगह ऐसा होता है, ये यकीनी है, लेकिन एक गुंजाइश भी है, लिहाजा एहतियात का मशवरा ये बेहतर है। आप मानना चाहें तो मेरे कौल को मान भी सकते हैं, या अगर आप मेरे से इख्तिलाफ रखना चाहें तो भी मुझे कोई इससे ये नहीं है, ये मेरा अपना सुना हुआ तजुर्बा है, सुना हुआ तजुर्बा है, और मैं गलत भी हो सकता हूँ या मेरे कहने वाला गलत भी हो सकता है, लेकिन मेरा मशवरा आपसे ये है। तो ये चंद बातें जो है आपके सामने गुस्ल के फ़र्ज होने के हवाले से क्या की गई है बताई गई हैं, इसको अच्छी तरह याद रखिए, और जो है ना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि जो कुछ भी कहा गया उस पर अमल की तौफीक रफ़ीक अता फरमा, इज़्ज़त व आफ़ियत की ज़िंदगी दे और ईमान पर हमारा खातिमा फरमा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़दमों में हमारा हश्र फरमा, आपकी शफाअत उज़्मा से हमको बहरवर फरमा, आपके दस्त मुबारक से जामे कौसर पीना नसीब फरमा, जन्नत में आपकी ग़ुलामी मईत और रिफाक़त नसीब फरमा। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।